Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Muhammad Ali Rana from Ghulamane Abbas School. Today in this video lecture we have this S.L.O 1651 from our chapter number 16 Electronics. और आज हम अपनी इस वीडियो लेक्चर के अंदर इस डिवाइस के बारे में पढ़ेंगे दैट इज CRO दैट इज नोन एज कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप। ये एक डिवाइस है जो कि हम उसकी बेसिक वर्किंग देखेंगे कि किस तरह से वर्क करती है और उसके कुछ सिंपल यूजेस देखेंगे कि डेली लाइफ में हमारे पास ये CRO कहाँ कहाँ पर यूज होता है। सबसे पहले अगर हम डिफाइन करें कि व्हाट इज CRO, so CRO is a device that is used to display the magnitude of changing current and voltages। अगर हमें चेंजिंग करंट को या ऑल्टरनेटिंग करंट को मेजर करना है, अगर हमें ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज को मेजर करना है तो हम ये मेजरमेंट के लिए जो है वो कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप का यूज करते हैं। बट हाउ डज दिस CRO measures the voltage and current and different varying quantities? So ये जो हमारा CRO है ये असल में इसमें एक स्क्रीन होती है और CRO हमारे पास उन क्वांटिटीज को डिस्प्ले करके दिखा रहा होता है इन द फॉर्म ऑफ वेव्स और उस स्क्रीन के ऊपर हमारे पास रेक्टेंगुलर ग्राफ बॉक्स बना हुआ होता है सेंटीमीटर्स के अंदर जिसको हम काउंट करके जो है वो उस पर्टिकुलर क्वांटिटी को इजीली मेजर कर सकते हैं। सो इस कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप के वर्किंग में उसके डिफरेंट पार्ट्स को देखें। सो वी हैव थ्री मेन पार्ट्स ऑफ आर दिस CRO. So these are the basic three parts of our CRO in which the first is the electron gun जिसको हमने previous lectures के अंदर डिटेल के अंदर स्टडी किया था that how an electron gun works। इसी तरह से second part we have is a system of deflecting plates and finally we have a fluorescent screen। So जो whole working है हमारे CRO की वो बेस करती है इन तीन different parts of our CRO पर। So this is a basic diagram of our CRO cathode ray oscilloscope जिसमें हमारे पास मेन तीन parts मौजूद हैं that is electron gun, ये पूरा part electron gun कहलाता है। Here we have our deflecting plates and finally we have our fluorescent screen। अगर हम इसकी working को देखें so working starts from our electron gun। यहाँ से हमारी जो working है वो start होती है जिसमें हमारे पास एक system है electron gun का and we know that electron gun क्या करती है। electron gun के हमने दो basic purpose, दो basic function सीखे थे। One is to emits the electron and secondly it emits electron in the form of fine beam। तो इस परफॉर्मेंस के लिए हमारे पास दो पार्ट्स मौजूद है। वन इज द फिलामेंट। फिलामेंट का काम क्या है, जब हम इसके ऊपर फ्यू वोल्ट्स का वोल्टेज अप्लाई करते हैं सो बाय द प्रोसेस ऑफ थर्मियोनिक एमिशन द इलेक्ट्रॉन्स आर एमिटेड और वो एमिट किए हुए इलेक्ट्रॉन्स के साथ क्या होता है, वी हैव एन एक्सेलरेटिंग एनोड। इस एक्सेलरेटिंग एनोड का काम क्या है, इस एक्सेलरेटिंग एनोड का काम ये है कि यहाँ से एमिट होने वाले इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ एक्सेलरेट करना, अपनी तरफ अट्रैक्ट करना और साइमल्टेनियसली देयर इज अ फाइन पाथ बिटवीन दीज एक्सेलरेटिंग एनोड्स। सो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इस एनोड से पास होकर स्कैटर्ड नहीं हो सकते बिकॉज देयर इज ओनली अ फाइन पाथ टू पास थ्रू दिस थर्मियोनिक इलेक्ट्रॉन्स। सो इस एक्सेलरेटिंग एनोड से अट्रैक्ट होने के साथ साथ ये जो इलेक्ट्रॉन स्कैटर्ड होकर एमिट हो रहे थे दे विल बी कन्वर्टेड इनटू अ फाइन बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। सो यहाँ से जो स्कैटर्ड हुए हुए इलेक्ट्रॉन्स हैं अट्रैक्ट होंगे एक्सेलरेटिंग एनोड पर और एक्सेलरेटिंग एनोड में से पास होने के बाद दे विल बी कन्वर्टेड इनटू अ फाइन बीम। सो यहाँ तक हमारा पर्पस था या जो काम था CRO का वो इलेक्ट्रॉन गन ने परफॉर्म किया। देन वी हैव अ डिफ्लेक्टिंग प्लेट सिस्टम। तो हमारे पास एक डिफ्लेक्टिंग प्लेट का सिस्टम मौजूद है इन विच वी हैव टू पेयर्स ऑफ रिफ्लेक्टिंग प्लेट्स। तो ये हमारे पास डिफरेंट इलेक्ट्रोड्स मौजूद
दें प्लेट्स की फॉर्म में, जिसमें वन पेयर ऑफ प्लेट इज द हॉरिजॉन्टल प्लेट्स एंड द अदर पेयर ऑफ प्लेट इज द वर्टिकल प्लेट। तो हमारे पास इस तरह से प्लेस की हुई दो प्लेट्स ये वर्टिकल प्लेट्स कहलाती हैं, और इस तरह से प्लेस की हुई प्लेट जो है वो हॉरिजॉन्टल प्लेट्स कहलाती हैं। अब फॉर एग्जाम्पल अगर ये हमारे पास एक डिफ्लेक्टिंग वर्टिकल प्लेट्स का सिस्टम है और यहाँ सेंटर से अगर जो है वो इलेक्ट्रॉन बीम पास हो रही है, सो इन डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स का वोल्टेज वेरी करके वी कैन बेंड दिस बीम ऑफ लाइट टुवर्ड्स दिस प्लेट और वी कैन बेंड this beam of electron towards this plate. It means these vertical plates can control the deflection of electron beam towards right or towards left. ये जो vertical plates का सिस्टम है ये हमारी इलेक्ट्रॉन बीम को राइट और लेफ्ट डिफ्लेक्शन को कंट्रोल करता है। So in short we can say that these pair of vertical plates can control the horizontal deflection of our electron beam. Similarly, अगर हम इन horizontal plates को देखें that are placed in this way, this position is the horizontal plates position. So अगर ये position है हमारी horizontal plates की और यहाँ center से एक electron beam pass हो रही है, so by controlling the potentials at these horizontal plates, we can deflect our electron beam towards this plate or we can bend our electron beam towards this plate. It's mean कि हम इन horizontal pair of plates को use करके हम अपनी electron beam को इस downward direction में या इस upward direction में bend या deflect कर सकते हैं। So in short we can say that these horizontal plates can control the deflection or it can control the vertical deflection or it can control the vertical deflection of our electron beam. So ये हमारे पास एक पूरा पेयर है deflecting plates का जिसे हम deflecting system of plates कहते हैं। So recall कर दो in short horizontal we have two pair of So we have two pair of deflecting plates, one is horizontal plates and the other is vertical plates. Horizontal plates का काम क्या होता है? It controls the vertical deflection of our electron beam and vertical plates का काम क्या होता है? It controls the horizontal deflection of our electron beam. So finally हम जो है वो अपनी fluorescent screen के ऊपर आ जाएं. So this fluorescent screen जो कि बिल्कुल लास्ट में circular form में या rectangular form के अंदर जो है वो place की हुई होती है. This is the screen where we can see the display of the waveform of the quantity that we are measuring by using this CRO. So this fluorescent screen is made up of special material, mostly fluorescent materials होते हैं like zinc sulfide की screen होती है. उसका purpose क्या होता है? The property of this electron beam is such that when it strikes the fluorescent screen, it produces glow. जब ये हमारी जो इलेक्ट्रॉन बीम है इस फ्लोरेसेंट स्क्रीन के ऊपर आके स्ट्राइक करती है, टकराती है, तो वहां में ग्लो नजर आता है, ग्लो प्रोड्यूस होता है और इस ग्लो को देख के हम उस वेव फॉर्म को आइडेंटिफाई करके हम उस स्क्रीन की मदद से जो है वो किसी भी क्वांटिटी को मेजर कर सकते हैं. सो इन शॉर्ट फ्लोरेसेंट स्क्रीन का काम क्या है? फ्लोरेसेंट स्क्रीन यूज होती है ताकि इलेक्ट्रॉन बीम जब उस पर स्ट्राइक करे सो इट कैन प्रोड्यूस ग्लो. सो यहाँ तक हमने वर्किंग सीखी CRO की, जिसमें वी हैव बेसिक 3 पार्ट्स, इलेक्ट्रॉन गन, डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स एंड फाइनली फ्लोरेसेंट स्क्रीन. सो इलेक्ट्रॉन गन का काम क्या है? टू एमिट थर्मियोनिक इलेक्ट्रॉन, थर्मियोनिक एमिशन का प्रोसेस होगा यहाँ पे. डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स का काम क्या है? इट कंट्रोल्स द डिफ्लेक्शन और आइदर इट इज हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिफ्लेक्शन. सो दीज डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स कंट्रोल द हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिफ्लेक्शन ऑफ आवर इलेक्ट्रॉन बीम. फाइनली आवर फ्लोरेसेंट स्क्रीन, जिसका काम क्या है कि जब इलेक्ट्रॉन बीम उस पर स्ट्राइक करे सो दैट इट कैन प्रोड्यूस ग्लो. सो यहाँ तक हमने कुछ बेसिक वर्किंग देखी हमारे CRO की. अब हम स्टडी करते हैं कुछ यूजेस कि वे डज दिस CRO और वे डज दिस कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप इज यूज्ड इन आवर डेली लाइफ.
ऑफ अ क्लास जिसमें हमने CRO की बेसिक वर्किंग स्टडी की और साथ साथ उसके कुछ यूजेस देखे कि डेली लाइफ में CRO कहाँ यूज होता है. So this is it for today's class, inshallah. I will see you in the next video lecture with some other topic from this chapter, electronics. Till then, this is Muhammad Ali Rana taking off from this class. Allah Hafiz. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to